जेसीबी का टायर पंचर है, पूरा टायर। देखो सुबह सुबह आया है पंचर बनाने के लिए। इसको खोलेंगे और पंचर बनाएंगे। नट बोल्ट से टाइट, यही वाला, यही नट बोल्ट से टाइट करके रखे हैं। इसको ऊपर कर दो क्या? इसको ऊपर कर दो। क्यों? ऊपर रहेगा तो सही रहेगा। ऊपर वो रिंग सेट जो आता है ना, वो रिंग रिंग वैसा ऊपर कर दो क्या? बाहर में अंदर में? ये बाहर रहेगा। बाहर नहीं रखना, अंदर रखना। क्यों? जेसीबी के अंदर में रखना, बाहर में नहीं रखना। अंदर रखना है। हाँ। बाहर रहता तो सही रहता ना, कुछ लगता उगता नहीं। इसे पाउडर मार रहा है। ये मेरा भाई है ये तौकीर। पलटी करो, पलटी करो। नया ट्यूब और उधर है फ्लैप। उधर है फ्लैप।